बाप रे पापा, आप पागल हो गए हो क्या? आप इन टाइलों को क्यों तोड़ रहे हो? बेटा मैं तुम्हें क्या बताऊं, आज सुबह ही मैं अंबानी के घर गया था, लेकिन उनके मछली का स्विंग पुल मुझसे गलती से टूट जाता है और तभी अंबानी मुझे काम से बाहर कर देते हैं और कहते हैं कि जब तुम न्यू स्विंग पुल लाकर दोगे तभी मैं तुम्हें काम पर रखूंगा। लेकिन पापा, अगर आपको अंबानी ने काम से बाहर कर दिया है तो आप माँ का इलाज कैसे करोगे? बेटा मुझे इसी बात की केवल चिंता है और अब तो मेरी वीडियो को भी कोई पसंद नहीं करता। चिंता मत करो पापा, आज माँ के जितने फैन हैं सभी लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में अपने प्यारे प्यारे नाम और माँ भी लिखेंगे। तो ठीक है बेटा, आज देखते हैं कि कितने अच्छे लोग हैं। और देखो बेटा, मैंने अंबानी का स्विंग पुल भी बना दिया। अरे हाँ पापा, ये तो सच में बहुत अच्छा है। अब तो पक्का आपको नौकरी मिल जाएगी।